वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू। इस लेक्चर में हम लोग हार्ट के साउंड के बारे में डिस्कस करेंगे। बट बिफोर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द हार्ट साउंड, आई रिक्वेस्ट यू प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल मेडिकल अकेडमी। ओके, देखते हैं हार्ट साउंड क्या होता है। हार्ट साउंड आर द नॉइजेस विच आर प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द हार्ट वॉल। इसका मतलब ये हुआ कि हार्ट साउंड एक नॉइज़ होती है, एक आवाज़ होती है जो कि हार्ट के वॉल के क्लोज होने की वजह से प्रोड्यूस होती है। या हम कह सकते हैं, सिंपली हम कह सकते हैं, हार्ट के वॉल का क्लोज होने से जो साउंड या जो आवाज़ प्रोड्यूस होती है उसको क्या बोलते हैं? हार्ट साउंड। ओके, हार्ट साउंड को आइए हम लोग इस ग्राफ की हेल्प से समझते हैं। देखिए, ये हमारा अच्छी तरीके जानते हैं हार्ट है, राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। ओके, ठीक है। तो हमने यही बताया है ना कि हार्ट साउंड एक ऐसा साउंड है, या एक ऐसी आवाज़ होती है जो कि हार्ट के वॉल के बंद होने या क्लोज होने की वजह से सुनाई देती है। ठीक है ना। तो दिखाते हैं, एक एक चीज़ दिखाते हैं कि कितने वॉल्स होते हैं, कहाँ पे होते हैं, कब बंद होते हैं, एक एक चीज़ हम दिखाते हैं। लेकिन वी नीड टू फोकस एंड कॉन्सेंट्रेट ओवर दिस फिगर। ओके, देखिए सबसे पहले देखते हैं क्या राइट एट्रियम। ये क्या है? राइट एट्रियम है। ये हमारा क्या? राइट वेंट्रिकल है। ठीक है ना। जब राइट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड कहाँ? नीचे की तरफ जाते हैं। तो हम जानते हैं राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल होता है, उसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल। क्या बोलेंगे इसको? ट्राइकस्पिड वॉल। 4 टाइप के वॉल होते हैं। पहले टाइप हम देख रहे हैं, ट्राइकस्पिड वॉल। हम कह सकते हैं द वॉल which is located between the right atrium and the right ventricle is known as tricuspid valve। ठीक है ना। तो जब राइट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड नीचे की तरफ आता है। जब ब्लड नीचे की तरफ इस तरीके से आएगा तो ब्लड के फोर्स की वजह से ये कौन सा वाल है? ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हो जाएंगे। जब ये ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हो जाएंगे तो ये ब्लड कहाँ? राइट एट्रियम से ब्लड कहाँ चला आएगा? राइट वेंट्रिकल में ब्लड चला आएगा। तो जैसे ही राइट एट्रियम से ब्लड राइट वेंट्रिकल में आया, तुरंत क्या हो जाएंगे? ये ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज हो जाएंगे। जैसे ही ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज होंगे, एक साउंड सुनाई देगा, एक आवाज़ सुनाई देगी। उसी आवाज़ को क्या बोल देंगे? हार्ट साउंड। एक एक साउंड हम दिखाते हैं। ठीक है, एक हमने देख लिया। ठीक है, अब देखिए इधर देखते हैं। लेफ्ट एट्रियम ये है, ये क्या है? लेफ्ट वेंट्रिकल है। ठीक है ना। तो लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में वॉल जो होते हैं उसको क्या बोलेंगे? बाइकस्पिड वॉल या मिट्रल वॉल बोलेंगे। दो नाम इसका है। ठीक है ना। तो जब ये लेफ्ट एट्रियम कॉन्टैक्ट करता है तो अब देखेंगे तो ब्लड जो है, ब्लड कहाँ जाएगा? नीचे की तरफ आएगा। नीचे की तरफ मीन्स लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ आएगा। लेफ्ट एट्रियम कॉन्टैक्ट किया तो ब्लड नीचे की तरफ आएंगे। जब वॉल के पास आएंगे, बाइकस्पिड वॉल या कह सकते हैं मिट्रल वॉल के पास आएंगे, प्रेशर की वजह से ये क्या होगा? बाइकस्पिड वॉल ये क्या हो जाएंगे? खुल जाएंगे, ओपन हो जाएंगे, जिसकी वजह से ब्लड राइट एट्रियम से कहाँ? लेफ्ट वेंट्रिकल में चला आ जाएगा। ठीक है ना। तो जैसे ही ब्लड लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में आया, पहुँचा, जैसे ही पहुँचा तो ये वॉल बाइकस्पिड वॉल ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएंगे। जैसे ही बाइकस्पिड वॉल्व क्लोज हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, एक आवाज़ आएगी, उस आवाज़ को हार्ट साउंड कहते हैं। ठीक है ना। तो यहाँ पे हमने हार्ट साउंड सुना, यहाँ पे भी हम हार्ट साउंड सुना। अब देखते हैं, 2 हार्ट साउंड हुआ ना। 2 जगह हम देखें। हमने बोला था कि 4 वाल होते हैं, तो 2 वाल मैंने दिखा दिया। ठीक है ना। एक ट्राइकस्पिड वाल, एक बाइकस्पिड वाल। अब 3rd वाल देखते हैं। ये राइट वेंट्रिकल है। राइट वेंट्रिकल में एक ब्लड वेसल्स है, इसको क्या बोलेंगे? पल्मोनरी आर्टरी। ये लंग्स में जाती है। तो पल्मोनरी आर्टरी कहाँ पे होती है? राइट वेंट्रिकल में होती है। तो पल्मोनरी आर्टरी में हम देख रहे हैं, ये जो दिख रहा है ना, ये क्या है? एक वॉल है। ये पल्मोनरी आर्टरी होगी, लेकिन ये जो दिख रहा है रेड कलर जो दिख रहा है, ये क्या? वॉल है। इसको बोलेंगे
पल्मोनरी वॉल, क्या बोलेंगे? पल्मोनरी वॉल, द वॉल विच इज लोकेटेड इन द पल्मोनरी आर्टरी इज नोन एज पल्मोनरी वॉल। अब देखिए, जब लेफ्ट क्या बोलते हैं, जब राइट वेंट्रिकल में ब्लड आ जाएगा, फिल हो जाएगा, ये ब्लड है राइट वेंट्रिकल में, ठीक है, ये ब्लड है, ठीक है ना। जब राइट वेंट्रिकल कॉन्टैक्ट करेगा, इस तरीके से कॉन्टैक्ट करेगा, तो ब्लड कहाँ जाएंगे? इधर पल्मोनरी आर्टरी की तरफ जाएंगे। जैसे ही ब्लड पल्मोनरी आर्टरी की तरफ जाएंगे, वॉल के पास पहुंचेंगे, तो ये वॉल ऑटोमेटिक खुल जाएगा। अब ब्लड कहाँ जाएंगे? राइट वेंट्रिकल से, क्योंकि वॉल खुल गया, तो अब कहाँ जाएंगे? पल्मोनरी आर्टरी में, पल्मोनरी आर्टरी से फिर लंग्स में चले जाएंगे, ठीक है ना। तो ये देखिए, ठीक है, जैसे ही लेकिन जैसे ही ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में पहुंच गया, तो ये वॉल, जो पल्मोनरी वॉल है, ऑटोमेटिक बंद हो जाएंगे। तो ये वॉल जब बंद होंगे, पल्मोनरी वॉल जब पल्मोनरी वॉल बंद होंगे, तो एक आवाज़, एक साउंड सुनाई देगा, उसी को हार्ट साउंड बोलेंगे ना। थ्री टाइप वॉल हो गया, 4 टाइप के वॉल हम लोग देखने जा रहे हैं। ये क्या है? हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है, ठीक है ना। लेफ्ट वेंट्रिकल में एक ब्लड वेसल है, ये दिख रही है ना, एक ब्लड वेसल, इसको बोलेंगे एओर्टा। हमने पहले बोला एओर्टा इज द लार्जेस्ट ब्लड वेसल्स, तो एओर्टा है, ठीक है। ये कहाँ पे? लेफ्ट वेंट्रिकल में। अब एओर्टा में देखिए एक वॉल है, इस वॉल को बोलेंगे एओर्टिक वॉल। ये जो दिख रहा है ना ब्लू कलर की वॉल है, इसको बोलेंगे एओर्टिक वॉल, ठीक है ना। अब देखिए, ये दिख रहा है, ये क्या है? ये ब्लड है, जो ग्रीन कलर दिख रहा है, ब्लड है। जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तो ब्लड किधर? जब कॉन्ट्रैक्ट किया लेफ्ट वेंट्रिकल, तो ब्लड किधर, किसकी तरफ जाएगा? एओर्टा की तरफ। एओर्टा की तरफ इस तरीके से ब्लड गया, तो जैसे ही एओर्टा एओर्टिक वॉल के पास पहुंचा, तो प्रेशर की वजह से एओर्टिक वॉल खुल जाएंगे। जब एओर्टिक वॉल खुल जाएंगे, ओपन हो जाएंगे, तो ये ब्लड कहाँ पे पहुंच जाएगा? एओर्टा में चला गया। जैसे ही ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में पहुंचा, ऑटोमेटिक ये वॉल, एओर्टिक वॉल क्लोज हो जाएंगे। जब एओर्टिक वॉल क्लोज होंगे, तो उसकी वजह से एक साउंड या आवाज़ या नॉइज सुनाई देगी, उसको हार्ट साउंड बोलेंगे। तो ये चौथा वाल था, फोर्थ वाल था। तो हम लोगों ने फोर्थ वाल देख लिया कि कहाँ कहाँ पे है, ठीक है, कब बंद होते हैं, कब क्लोज होते हैं, हम लोगों ने डिटेल में देख लिया, ठीक है ना। तो इन्हीं की ये जो वॉल हमने दिखाया, 4 वॉल, जब ये क्लोज होते हैं, तो उसकी वजह से नॉइज आती है या आवाज़ आती है या साउंड आती है, उसी को हार्ट साउंड कहते हैं, ठीक है ना। तो ये तो हमें हमारे समझ में आएगा कि हार्ट साउंड का क्या होते हैं, कैसे होते हैं। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द टाइप्स ऑफ द हार्ट साउंड। अब हम लोग हार्ट साउंड कितने टाइप्स के होते हैं उसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए, हार्ट साउंड जो है 4 टाइप्स के होते हैं, ठीक है ना। कितने टाइप के? 4 टाइप होते हैं, बट मेनली 2 साउंड होते हैं। होते तो 4 टाइप के, लेकिन मेनली 2 साउंड कंसिडर किए जाते हैं, ठीक है। क्योंकि 2 साउंड जो कंसिडर किए जाते हैं, वो सुने जाते हैं, वो सुनाई देते हैं। स्टेथोस्कोप जब हम देखते हैं, रखते हैं, तो वो 2 साउंड सुनाई देते हैं, बाकी 2 साउंड सुनाई देते हैं। तो जो 2 ही साउंड का इम्पोर्टेंस है, ठीक है ना। तो अब देखते हैं वो 2 साउंड कौन से हैं ना, ठीक है। तो एक को बोलेंगे लब साउंड और दूसरे को बोलेंगे डब साउंड। फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द लब साउंड। तो लब साउंड के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। लब साउंड इज ऑल्सो नोन एज यस1 साउंड। लब साउंड को हम लोग क्या बोलते हैं? यस1 साउंड भी बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए, ये लब जो साउंड होते हैं, ये फर्स्ट साउंड होते हैं, मतलब पहला जो हार्ट में जो साउंड सुना जाता है, वो क्या, उसको क्या बोलते हैं? लब साउंड। तो हम कह सकते हैं लब साउंड इज द फर्स्ट साउंड, ठीक है ना, ठीक है, समझ आया क्या। तो लब साउंड को देखते हैं, ये कब सुनाई देते हैं? लब साउंड को देखते हैं, ये क्या है? राइट एट्रियम है, राइट वेंट्रिकल। इस वाल को क्या बोलेंगे? ट्राइकस्पिड वाल बोलेंगे। इस वाल को बोलेंगे बाइकस्पिड वाल या मिट्रल वाल। तो जब राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम जब कॉन्टैक्ट करेगा, तो ब्लड राइट एट्रियम से नीचे की तरफ आएंगे और लेफ्ट एट्रियम से भी ब्लड नीचे की तरफ आएगा, ठीक है ना। जब राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम कॉन्टैक्ट करेगा, तो राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम से ब्लड नीचे की तरफ आएगा। जब आएगा, तो राइट एट्रियम से जो ब्लड आया, ट्राइकस्पिड वाल के पास गया, ट्राइकस्पिड वाल ओपन हो जाएंगे। और लेफ्ट एट्रियम से ब्लड आया बाइकस्पिड वाल के पास, ये वाल बाइकस्पिड वाल ओपन हो जाएंगे। कहने का मतलब ट्राइकस्पिड वाल और बाइकस्पिड वाल
ओपन हो जाएंगे जैसे ही ब्लड करीब पहुंचा, या मतलब जो है ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वाल के करीब पहुंचा। अब देखिए ये दोनों वाल खुल गए तो ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में गया और ब्लड लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में गया। तो जैसे ही राइट वेंट्रिकल में ब्लड राइट एट्रियम से आया और जैसे ही ब्लड लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में आया, ट्राइकस्पिड वाल और बाइकस्पिड वाल क्लोज हो जाएंगे। तो ट्राइकस्पिड वाल और बाइकस्पिड वाल के क्लोज होने की वजह से जो साउंड सुनाया जाता है उस साउंड को बोलते हैं लब साउंड। ठीक है ना, एक बार फिर रिपीट कर रहे हैं। द साउंड विच इज प्रोड्यूस ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल इज नोन एज लब साउंड। ये चीज जान लीजिए। तो पहला साउंड जो हमें इसको बोलते हैं लब साउंड इज आल्सो नोन एज फर्स्ट। लब साउंड को फर्स्ट साउंड भी बोलते हैं। तो हार्ट में जो पहला साउंड सुनाया जाएगा उसको क्या बोलेंगे? लब साउंड बोला। अभी पहला यही सुनाई दिया, अभी तो दूसरा कोई सुनाई नहीं दिया, फर्स्ट यही हुआ ना, ये आप लोग समझ गए। अब ये देखिए ये लब साउंड क्यों बोलते हैं? क्योंकि जब ये वॉल बंद होते हैं, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल जब बंद होते हैं तो आवाज जैसे लब टाइप आवाज आती है, लब इस तरीके से आवाज आती है, इसलिए इसको लब साउंड बोलते हैं। इसको S1 साउंड भी बोलते हैं। ओके, ये साउंड लॉन्ग होता है, लॉन्ग ड्यूरेशन इसका होता है। ठीक है ना, ठीक है, लॉन्ग ड्यूरेशन होता है। अच्छा, लब साउंड जो है इस लाउड भी होता है। किसके कंपेयर में? एज कंपेयर टू द डब साउंड। ठीक है ना। तो हमें क्या समझ आया? जो फर्स्ट जो साउंड हार्ट में सुनाई देता है वो किसकी वजह से सुनाई देती है? ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल के क्लोज होने की वजह से सुनाई देता है। ठीक है। तो ये साउंड लब साउंड जो है फर्स्ट साउंड होता है। लब साउंड जो है इसका ड्यूरेशन लॉन्ग होता है और लब साउंड जो है लाउड होता है एज कंपेयर टू द डब साउंड। अब हम लोग डब साउंड के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि डब साउंड क्या होता है। ठीक है ना। डब साउंड इज द साउंड विच आर जनरेटेड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द पल्मोनरी वॉल एंड एओर्टिक वॉल। इसका मतलब ये हो गया, डब साउंड वो साउंड होता है जो कि पल्मोनरी वॉल और एओर्टिक वॉल के क्लोज होने की वजह से सुनाई देते हैं। अब देखते हैं, ठीक है, कि पल्मोनरी वॉल कौन है, एओर्टिक वॉल कौन है, कि जिसके क्लोज होने की वजह से डब साउंड सुनाई देते हैं। देखिए राइट वेंट्रिकल में ये ब्लड वेसल्स क्या बोलेंगे? पल्मोनरी आर्टरी। तो पल्मोनरी आर्टरी में ये देखिए वॉल, उसको क्या बोलेंगे? पल्मोनरी वॉल हो गए। लेफ्ट वेंट्रिकल में देखिएगा अब क्या है? ये एओर्टा है। एओर्टा में जो वॉल उसको बोलेंगे एओर्टिक वॉल। अब देखिए राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ब्लड कहाँ जाएगा? राइट वेंट्रिकल से जाएगा पल्मोनरी वॉल के पास और लेफ्ट वेंट्रिकल से जाएगा ब्लड कहाँ जाएगा? एओर्टिक वॉल के पास। अब देखिए जब ब्लड जैसे ही राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी वॉल के पास आया तो पल्मोनरी वॉल खुल जाएगा, जिसकी वजह से ब्लड अब कहाँ? राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में चला जाएगा। उसी समय लेफ्ट वेंट्रिकल से जब ब्लड एओर्टिक वॉल के पास आया, एओर्टिक वॉल खुल जाएंगे, जिसकी वजह से लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ चला जाएगा? एओर्टा में चला जाएगा। जैसे ही ब्लड राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में पहुंचा और लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में पहुंचा तो ये पल्मोनरी वॉल क्लोज हो जाएंगे और एओर्टिक वॉल क्लोज हो जाएंगे। तो ये पल्मोनरी वॉल जब क्लोज होते हैं और जब एओर्टिक वॉल क्लोज होते हैं, इन दोनों वॉल की क्लोज होने की वजह से साउंड सुनाई देता है। उस साउंड को क्या बोलेंगे? डब साउंड बोलेंगे। तो हम कह सकते हैं कि पल्मोनरी वॉल और एओर्टिक वॉल जब क्लोज होता है जिसकी वजह से एक साउंड सुनाई देता है, उस साउंड को क्या बोलेंगे? डब साउंड बोलेंगे। तो हम कह सकते हैं डब साउंड इज द सेकंड साउंड। सेकंड साउंड बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? पहले तो यहाँ पे सुना गया, ये सेकंड साउंड हो गया। ठीक है, तो इसकी डब क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसकी आवाज़ डब टाइप इस तरीके से सुनाई देती है। अब एक चीज़ बताते हैं, इसका जो है क्या बोलते हैं, इसका साउंड, ये जो क्या बोलते हैं पल्मोनरी वॉल और एओर्टिक वॉल के क्लोज होने की वजह से जो साउंड सुनाई देता है डब साउंड जो है स्लो होता है। इसका आवाज़ या इसका जो है क्या बोलते हैं स्लो होता है एज कंपेयर टू द लब साउंड। लब साउंड की कंपेयर में क्या बोलते हैं? डब साउंड स्लो होता है। ठीक है ना। फिर दूसरी चीज कह रहे हैं डब साउंड लब साउंड के कंपेयर में स्मॉल होता है। मतलब बहुत स्मॉल मीन्स मतलब बहुत देर तक नहीं होता।